उत्तराखंड के देहरादून में बिल्डर की दबंगई, एटीएस कॉलोनी के अध्यक्ष के साथ की मारपीट, कार भी तोड़ी। पीड़ित अध्यक्ष ने की थी बिल्डर की शिकायत, पुलिस पर कोई कार्रवाई नहीं करने का आरोप। यूपी के सिद्धार्थ नगर में एक लड़की ने मेडिकल स्टोर में की चोरी, मालिक के न होने पर कैश काउंटर से चुराए 5,000 रुपए। पूरी घटना सीसीटीवी में हुई कैद। मध्य प्रदेश के जबलपुर में नमाज के दौरान आपस में भिड़े नमाजी, एक दूसरे को जमकर पीटा, दूसरे इमाम को बुलाने पर हुआ झगड़ा। प्रशासन ने एहतियातन मस्जिद को किया सील। जम्मू कश्मीर के बडगाम में जमीन विवाद में हिंसक झड़प, कई लोग हुए घायल। पुलिस ने हालात पर काबू करने के लिए दागे आंसू गैस के गोले, केस भी किया दर्ज, जांच जारी। जम्मू में सड़क पर उतरे बजरंग दल के कार्यकर्ता, बांग्लादेश में हिंदुओं पर हुए हमले के विरोध में किया प्रदर्शन। मोहम्मद यूनुस के खिलाफ जमकर की नारेबाजी। यूपी के वाराणसी में मोहम्मद यूनुस के खिलाफ लोगों का गुस्सा फूटा। यूनुस का जलाया पुतला, बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों पर हो रहे अत्याचार का किया विरोध। जम्मू कश्मीर के बारामूला में भूस्खलन, खानपोरा इलाका धुंध की चादर से ढका। हादसे में किसी के हताहत होने की खबर नहीं। लैंडस्लाइड का डरा देने वाला वीडियो आया सामने। महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर में कुएं में गिरा तेंदुआ, मौके पर जमा हुई भारी भीड़। सूचना पर पहुंची वन विभाग की टीम ने तेंदुए का किया रेस्क्यू, लोगों ने ली राहत की सांस। मध्य प्रदेश के जबलपुर में एक स्कूल के पास नजर आया तेंदुआ, लोगों में दहशत का माहौल। वन विभाग को दी गई जानकारी, तेंदुए की तलाश में जुटी टीम। तमिलनाडु के उथंगराई में बड़ा सड़क हादसा, कारों के आमने सामने से हुई जोरदार टक्कर, कई लोग घायल। टिंडी वनम बेंगलुरु हाईवे की है घटना, हादसे की वजह की जांच शुरू। मध्य प्रदेश के कटनी में आयकर विभाग की छापेमारी, माइनिंग कारोबारी के ठिकानों पर मारे छापे, टैक्स चोरी अवैध लेन देन से जुड़े मामले में की कार्रवाई। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।